आप सभी का राधा कृष्णा कंप्यूटर नवादा में स्वागत है। यूपीएसआई टाइपिंग टेस्ट चल रहा है और लाइव टेस्ट भी हमारे साइट पर ऑर्गेनाइज हो रही है। उसी का एनालिसिस करके ये एक वीडियो बनाया गया है जहाँ पर कि स्टूडेंट टेस्ट दे रहे हैं और जिनका भी 85% एंड एबव है वो पास हो रहे हैं, जिनका डाउन है वो ट्राई मोर में जा रहे हैं। तो ट्राई मोर वाले स्टूडेंट का यही मैं बोलूँगा कि वो थोड़ा सा अपना एक्यूरेसी और स्पीड पर ध्यान दें ताकि उनका ट्राई मोर से हटे और पास में आ जाए, क्योंकि पास होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि आपको टाइपिंग जितना भी होगा आपको 15 मिनट में 85% का एक्यूरेसी चाहिए, तभी आप टाइपिंग पास कर पाएंगे। इसलिए इसको माइंड में रखते हुए अंग्रेजी में 30 शब्द प्रति मिनट का स्पीड चाहिए और हिंदी में 25 का। 85% एक्यूरेसी बहुत ज़रूरी है, उसको मेंटेन करना है आपको, ठीक है। तो इसके लिए जो हमारे साइट पे आपको टेस्ट अवेलेबल किए जा रहे हैं हिंदी और अंग्रेजी में, उसको मेंटेन करके आप अपना टेस्ट दें। और अगर कोई भी तरह का कंफ्यूजन हो, यू कॉल मी, आई एम वेटिंग फॉर यू। ओके, नाउ स्टार्ट योर रिजल्ट। टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट है डेटेड 2/3/2022। जो स्टूडेंट का इरर 85% से ऊपर होगा या उसके इक्विवेलेंट होगा वो यूपी पुलिस का टाइपिंग पास करेंगे। उससे नीचे अगर उनका एक्यूरेसी होता है तो वो फेल कर जाएंगे। इसमें है जैसे कि मैंने जो रिजल्ट दिया है ये आज टाइपिंग के आधार पर अभिमन्यु तोमर जो ये न्यू दिल्ली के हैं और उनका टेस्ट 500 वर्ड प्रोवाइड किया गया था, जिसमें वो 454 वर्ड टाइप किए और उसमें 439 वर्ड उनका करेक्ट था। तो उनका क्या है कि 88% का एक्यूरेसी आया और वो यूपी पुलिस टाइपिंग पास कर सके। उसके बाद है हरिंदर कुमार। हरिंदर कुमार का ये भी नई दिल्ली से है, इनको 500 वर्ड दिया था, ये 500 वर्ड टाइप किए और इनका जो एक्यूरेसी आया वो 90% के अबव है। तो ये भी यूपी पुलिस टाइप किए। तो क्या है कि एक्यूरेसी बहुत मायने रखता है। फिर ये अभिमन्यु तुम्हारी इनको 500 वर्ड मिला तो ये 410 वर्ड ही टाइप कर पाए। तो इनका एक्यूरेसी क्या 75% से डाउन हो गया। तो 75% से डाउन हो गया तो आप मोड ट्राई में चले जाएंगे, यानी कि आप फेल कर जाएंगे। तो अभिमन्यु तुम्हारा थोड़ा सा क्या है कि अपने, क्योंकि आपके पास टाइपिंग का कैपेसिटी है तो थोड़ा सा आप और मेहनत कीजिए और अपने आप को ऐसा कीजिए कि 85% से ऊपर एबव हमेशा आए, ठीक है। फिर है 500 वर्ड आपने टाइप किया और आपका एक्यूरेसी 97% अप गया, तो ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है, बहुत बढ़िया है। हर टेस्ट में आपका सेम फंक्शन आए, सेम स्पीड आए, उससे ऊपर आए, पर 85 से हमेशा ऊपर लाइए तो आपका क्या कि बेहतर होगा। उसके बाद हैं हरिंदर कुमार, ये नई दिल्ली से हैं, 94% एक्यूरेसी है और जितना वर्ड इन्हें दिया गया था जिसमें वो पूरा टाइप किए हैं उसमें 468 वर्ड इनका सही था। तो 33 की स्पीड बनी और 94% एक्यूरेसी, टीपी पुलिस टाइप पास। फिर ये आकाश भदौरिया, इन्हें 500 वर्ड दिया गया था, 500 वर्ड ये टाइप किए, 474 वर्ड इनका सही था, तो 95% का एक्यूरेसी इनका आया, तो ये टाइपिंग पास कर गए। तो यही चीज़ है कि अगर आपका एक्यूरेसी अच्छा होगा तो आप 85% एंड एबव लाते हैं अगर 15 मिनट टाइप करके, तो आपका आराम से टाइपिंग क्लियर हो सकता है। अब ये है विशाल सिंह, 428 वर्ड इन्होंने टाइप किया, सही, 86 का इनका एक्यूरेसी आया, तो पास कर गया। पर ये बॉर्डर लाइन पे है तो थोड़ा सा विशाल देखना होगा और अच्छा करना होगा, तो उम्मीद है कि आपको और बढ़िया होगा। फिर ये रविंद्र कुमार फ्रॉम मेरठ, ये हिंदी में टाइपिंग टेस्ट दिए थे 400 वर्ड का, तो 389 वर्ड सही था, 97% का एक्यूरेसी इनका रहा, बहुत अच्छा है रविंद्र, बहुत बढ़िया। अभिमन्यु तोमर, इन्होंने भी हिंदी का टेस्ट दिया, 400 में 400 वर्ड टाइप किए, 94% एक्यूरेसी, बहुत अच्छा है। आकाश भदौरिया, 94% एक्यूरेसी, बहुत बढ़िया है टाइपिंग का आपका परफॉर्मेंस। हरिंद्र नई दिल्ली 88%, तो थोड़ा सा हरिंद्र ध्यान देना है कि प्रयास कीजिए कि 90 एबव रहें तो अच्छा है, ठीक है। नहीं तो ये क्या है कि आप बॉर्डर लाइन पे हैं, आप पास हैं पर एकदम बॉर्डर लाइन पे हैं, इसलिए मेरे में मोड ट्राई दिखा रहा है, थोड़ा सा और बढ़िया कीजिए। अभिमन्यु तोमर 95% एक्यूरेसी, हिंदी का टेस्ट है मंगल में जो होता है, मंगल स्क्रिप्ट में, तो उसके लिए आपका ये परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है कि मंगल रेमिंटन का जो होता है ना टेस्ट इंस्क्रिप्ट में, तो ये बहुत बड़ी अच्छी बात है और आपका परफॉर्मेंस भी बहुत बढ़िया है। आकाश भदौरिया, इन्हें हिंदी टेस्ट भी दिया गया, 400 में 367 बढ़िया सही रखे, 92% एक्यूरेसी, बहुत अच्छा है आकाश। इसी प्रकार से ये लाइव टेस्ट का जो ये शेड्यूल था जिसमें कि आप लोगों ने टेस्ट दिया और आपका परफॉर्मेंस यहाँ शो कर रहा है, और अगर ये परफॉर्मेंस आपको अच्छा लगता है तो अपने
इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए और अपने स्टूडेंट को बताइए कि ये इस प्रकार का आरजेसी के प्लेटफॉर्म पे आपको परफॉर्मेंस दिया जा रहा है, जहाँ पर कि आप एज ए एग्जाम के हिसाब से टेस्ट करवाया जा रहा है और एक्यूरेसी, क्या सही वर्ड है, क्या एक्यूरेसी है, क्या स्पीड है, वो एज पर यूपी पुलिस का जो रूल है उसके आधार पर पूरा किया गया है। तो अगर कोई स्टूडेंट जिनको अगर लगता है कि नहीं, हाँ हमारे कलीग, हमारे दोस्त वगैरह में इसको शेयर करने से उनको कुछ फ़ायदा मिलेगा, तो आप जरूर कीजिए, जिससे और स्टूडेंट को भी फ़ायदा मिले। और टेस्ट जो है आप लोग भी ज़्यादा से ज़्यादा दिया कीजिए, लाइव टेस्ट को कंट्रोल कीजिए। तो लाइव टेस्ट देने से क्या होगा कि आप जो प्रेशर में टेस्ट देंगे उसका फ़ायदा आपको मिलेगा एग्जामिनेशन हॉल में, ठीक है। ओके, बेस्ट ऑफ लक एंड बी प्रिपेयर फॉर 3 मार्च 2022 टेस्ट on our server. Thank you.